नमस्कार विद्यार्थी आणि शिक्षक बांधवांनो पहा आकारिक मूल्यमापन चाचणी क्रमांक एक दोन हजार चोवीस पंचवीससाठी ही विषय आहे हिंदी सहावी या इयत्तेचे हिंदी विषयाची जर प्रश्नपत्रिका आपल्याला डाउनलोड करून विद्यार्थ्यांना द्यायची असेल तर डिस्क्रिप्शनमध्ये लिंक आहे त्या लिंकला क्लिक करून तुम्ही ही प्रश्नपत्रिका डाउनलोड करू शकता आणि तुमच्या विद्यार्थ्यांना देऊ शकता अशाच प्रकारची प्रश्नपत्रिका या ठिकाणी आपल्याला आकारिक मूल्यमापन चाचणी एकसाठी येणार आहे त्यामुळे या प्रश्नपत्रिकेची उत्तरं आपण या व्हिडिओमध्ये पाहणार आहोत पहा प्रश्न पहिला आहे निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर एक एक वाक्य मी लिखू बस स्थानक पर कितनी बसे खडी है बस स्थानक पर तीन बसे खडी है हवा खेत में कब तक रही पहर दोपहर हवा खेत में रही है पहा खेत में कब तक रही त्याचं उत्तर आहे पा पहर दोपर हवा खेत में रही है मां ने क्या कहकर ऋतिक को मेला देखने जाने से रोका मां ने कहा घर में कोई बड़ा नहीं है। तुम अकेले कैसे जाओगे इतनी दूर? कहकर को मेले देखने जाने से माँ ने रोका हवाई अड्डे के अंदर कौन सा बोर्ड लगा है हवाई अड्डे के अंदर धूम्रपान मना है लावारिस वस्तुओं को हाथ न लगाए ऐसा बोर्ड लगा हुआ है कृति पूर्ण करो बसंती हवा की विशेषताएं बसंती हवा की विशेषता क्या है तो बावली बड़ी मस्त मौला जिधर जाती उधर घूमती बड़ी निडर है इस प्रकार बसंती हवा की विशेषताएं हमें लिखनी है चार गुण के लिए चार मार्क के लिए यह कृति पूर्ण करो यह प्रश्न था नाक पर आधारित दो मुहावरे लिखो नाक कटना नाक रगड़ना इस प्रकार हम नाक पर आधारित दो मुहावरे लिखना है उसके बाद प्रश्न दूसरा है रिक्त स्थानों की पूर्ति करो गिरी डैश डैश से फिर चढ़ी आम ऊपर गिरी धम्म से फिर चढ़ी आम ऊपर गांव के पास टिम्बिम्बा लगा था गांव के पास पुस्तक मेला लगा था स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत बहे निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दो ती वाक्य में लिखो परी ने ऋतु को क्या समझाया ईमानदार व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु की कमी नहीं होती परी ने ऋत्यु को समझाया कि ईमानदार व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु की कमी नहीं होती जाओ अब तुम्हें मनचाही वस्तु मिलेगी परी ने ऋत्विक की परीक्षा किस प्रकार ली परी ने ऋतिक के सामने एक लाख लाल रंग की मखमली पोटली रखी ऋतिक ने पोटली खोलनी चाहिए पर उसका मन नहीं हुआ तभी किसी ने आवाज दी और कहा बेटा मेरी पोटली देखी तो ऋतिक ने यह पोटली उसे दी इस प्रकार परी ने ऋतिक की परीक्षा ली आकृति पूर्ण करो दिए गए शब्दों के लिए लयबद्ध शब्द सरसो बरसो महुआ कछुआ हवा दवा अलसी तुलसी बावली सावली इस प्रकार की जो आकृती थी व पूर्ण करणं अपेक्षित आहे शब्द मे नयन आख हवा पवन या पद्धतीने पहा हिंदी विषयाची जी प्रश्नपत्रिका आहे ती प्रश्नपत्रिका या ठिकाणी सोडून दिलेली आहे जर तुम्हाला ही प्रश्नपत्रिका डाउनलोड करायची असेल तर डिस्क्रिप्शनमध्ये लिंक आहे लिंक त्या लिंकला क्लिक करून ही प्रश्नपत्रिका डाउनलोड करा आणि विद्यार्थ्यांना सोडवण्यासाठी द्या सर्वांनी हा व्हिडिओ पाहिला त्याबद्दल सर्वांचे या ठिकाणी आभार मानतो आणि थांबतो धन्यवाद